नहीं है, मैंकी मैंने ऑर्डर किया है। अरे पोछने वाला नाक। क्या कर रही हो? पालक छाट रही थी, पालक मेरा छटा गया है। बस वाले हैं क्या? कहाँ? मंदिर? कहीं जाएंगे, कहाँ जाएंगे? बाय। हर हर महादेव। गुड मॉर्निंग गाइज, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो गाइज, इस समय अभी 11 बजने वाले हैं। अभी बजे नहीं है, बजने वाले हैं 11। और यहाँ पे मेरा नाश्ता हो गया है। आज नाश्ते में मैंने बनाया था ओट्स, जो कि मैंने खा लिया है। और आप लोगों ने देखा पतिदेव के लिए क्या क्या लेके गई थी, नूडल्स और लेमन राइस। तो नूडल्स थोड़ा खाए, थोड़ा लेमन राइस खाए, दोनों थोड़ा थोड़ा खाए, थोड़ा थोड़ा छोड़ दिए। तो उसको मैंने ले जाके ढक दिया है। मैं फेंकती नहीं हूँ कोई भी चीज़, क्योंकि इतना महंगा का राशन आता है। अगर मैं फेंकूँगी तो मुझे ही तकलीफ़ होगी। कितनी मेहनत से कमा के लाते हैं, तो इसलिए मैंने फेंका नहीं, इसको मैंने ढक के रख दिया है। बच्चे आएंगे शाम को तो खा लेंगे। मैं भी खा सकती थी, बट मैं इस समय पे चावल वगैरह नहीं खा रही हूँ, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है। और नूडल्स तो बिल्कुल भी नहीं खा रही, क्योंकि मैंने मीठा तेल में बनाया था। मीठा तेल से मेरा ना गला बहुत ज़्यादा सहरा रहा है, जिसकी वजह से मुझे खांसी बहुत ज़्यादा आ रही है। मैं बहुत परेशान हूँ, तो इसलिए मैंने नहीं खाया, मैंने उसको ढक दिया है। मैंने ओट्स खाया सादा सादा एकदम से, ताकि मेरा गला भी ना सहराए और मुझे आराम भी रहे। लेकिन कल जो मैंने पिया था जूस अदरक का, मुझे बहुत आराम मिला, रिलैक्स बहुत ज़्यादा मिला। और आरो को भी पिलाया था, आरो को भी आराम था। आज फिर पिलाऊंगी। रात को उसको मालिश भी करी थी तेल से, आज भी कर दूंगी, तो उसका जो भी खांसी है वो ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़ यही है, ब्लॉग में तक बने रहिए। मिलती हूँ मैं आप लोगों से थोड़ी देर में क्या, शाम को मिलूँगी, क्योंकि अभी मेरे घर में झाड़ू पोछा हो गया है। न्यू काम वाली आई थी सुबह ही, झाड़ू पोछा बर्तन सब करके चली गई है। तो अब कुछ काम नहीं है, मैं जा रही हूँ, लेटूँगी 1 घंटा 1.5 घंटा आराम करूँगी, फिर उठूँगी, फिर देखूँगी क्या करना है क्या नहीं करना है। ठीक है, तो चलिए मिलती हूँ मैं आप लोगों से शाम को। क्या कर रही हो? बाल बांधने जा रही हूँ, बाल बांध के ग्रीन टी पीऊँगी। उसके बाद कहाँ जाऊँगी? वॉकिंग करनी है। वॉकिंग करने। सब बाल, मैं वॉकिंग करने जाती हूँ, मैं ऐसे ही जैसे रहती हूँ वैसे ही चली जाती हूँ। तो मैं देखती हूँ सबको, सब अच्छे से रेडी वगैरह हो के फिर आती हूँ। वॉकिंग करने का पार्क? हाँ, पार्क? पार्क जाती। जूड़ा बना लूँगी, जूड़ा बनाने से ना टेंशन नहीं रहता बालों का। और हम लोग कहीं जाने वाले हैं क्या? कहाँ? मंदिर? कहीं जाएंगे, कहाँ जाएंगे वो तो नहीं बताऊंगी, किस दिन जा रहे हैं वो बता देती हूँ। आपको पता ही होगा दीदी। अच्छा अच्छा, वही। हाँ, हम लोग 23 तारीख को यहाँ से शाम को निकलेंगे। 23 मतलब? 23। वो तो बहुत दिन है ना। बहुत नेक्स्ट सैटरडे। अभी इस सैटरडे में पेरेंट्स से मीटिंग है, जिसको जाना है चलो। चलो, डैडी ले जाएंगे तो मैं ही चलूँगी, पर डैडी का देख लूँ, डैडी चलेंगे कि नहीं। क्या कर रही हो? पालक छाट रही थी, पालक मेरा छटा गया है। बस वही देख रही हूँ, तो इसमें कुछ अच्छा वाला पालक तो नहीं चला गया है। फिर उसके बाद अब चल रही हूँ, आरो के लिए बनाऊंगी जूस, अदरक वाला। हाँ अदरक वाला जूस बनाऊंगी, क्योंकि अदरक को
मतलब आरव को खांसी कम हो गई यार, बट तभी भी आ रही लेकिन है। मुझे सर्दी हो रही है अब। तुम्हें भी आज पिला देती हूँ। ठीक है। पिला दूंगी ना तो इसी पे रुक जाएगा। हम्म। चल रही हूँ बनाने अदरक का जूस, और यहाँ पे मेरा पालक पूरा छटा गया है। इतना पालक 2 दिन के लिए मैंने मंगाया है, क्योंकि 2 दिन के लिए पतिदेव बाहर जा रहे हैं, तो मैं पालक की सब्जी हेल्दी होता है तो वही बनाऊंगी। और पालक जैसा जूस बनाती हो, जो पालक पालक का सूप। हाँ, एक दिन पालक का सूप नहीं। अब कुछ बनाती हो ना पालक पीस पीस हाँ, के। पालक का निवेना बनाऊंगी एक दिन, हम्म। और कल मैं बनाऊंगी सब्जी पालक की। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं कि कैसे मैं बनाती हूँ जूस। इतना आरव को आराम मिला, कल से कम खांसी आ रही है। केयर कर रही हो इसलिए इसका जूस निकाल लेती हूँ, और जो रहता है उसको डाल देती हूँ। मतलब जो वो वाला बचता है उसको मैं डाल देती हूँ सब्जी वगैरह में। पहले की जो तो मैं भी अपने इसमें डाल देती ना। तो मैं पालक छाट रही थी ना, क्योंकि कल पालक की सब्जी बनानी है, तो उस समय छाट नहीं पाती हूँ। उस समय टाइम लगता है छाटने में पालक को, तो पहले छटा रहता है, बनाने में इजी रहता है। कल तुम लोगों के लिए चावल फ्राई बनाऊंगी। जैसे बनाती हूँ वैसे ही बनाना। हाँ, वैसे ही बनाऊंगी। परसों देखूंगी। परसों नहीं मैदा बना देना। ठीक है, परसों नहीं मेरा ही बना दूंगी। निमेना पालक का बनता है कि धनिया का? पालक का भी बनता है निमेना, बहुत तरह का निमेना बनता है। सही है, थैंक यू, मैंने ऑर्डर किया है। अरे पोछने वाला नाक। नाक पूछने वाला नहीं है, इसमें हैंकी एक भी नहीं है। तो गांव गई थी तो गांव में ही छूट गया सब हैंकी वगैरह। इसमें करूंगी गरम। अभी तो तुम्हें नहीं देना है ना, मैं रात को अभी खाना खाने जा रही हो तुम तो। हम्म। तो बस मैं आरव के लिए बना रही हूँ। आराम से वो दाल ना गिरे, मेरा बड़ी मुश्किल से बनाई हूँ। अभी आलू भी फ्राई करना है डैडी के लिए। देखो इतना ही दाल है। इतना कम है दाल? थोड़ा सा ही है ना, डैडी थोड़ा सा ले लेंगे, आप तो पी लो, कल पी लोगे तो हो जाएगा। ये तो सुबह मुझे दाल वो थोड़ा सा मतलब नॉर्मल फ्राई करके दे देना थोड़ा बहुत। सोते समय याद दिलाना, तुम्हारा भी गरम कर दूंगी। ठीक है। ये ना कहाँ है? शक्कर भी डालोगी? हाँ, शक्कर भी डालोगी तो हेल्दी। शक्कर नहीं डालोगी तो पिया भी नहीं जाएगा, वो बहुत कड़वा होता है। आरो तो बिल्कुल नहीं पी पाएगा। मैं तो फिर छोड़ूंगी। तुम बिना शक्कर का पियोगी ना? नहीं, तुम्हें तो बोली। मैं पूछी, नहीं बोली। मुझे लगा गलती से डाल रही होगी तो। नहीं, तुम ये नहीं बोली। तुम क्या बोली? क्या बोली? आई डोंट नो। चलो अब चलो उसको पिला दो। आरव का रिएक्शन आप लोगों को दिखाते हैं। आरव चलो आ जाओ, मुझे पता है तुम यहाँ छुपे हो, जल्दी आओ। मोबाइल नहीं दूंगी, लेकिन देखो अभी खांसी नहीं होगी तो क्या होगा? मम्मा मोबाइल देख। एक मिनट, गर्म है। गर्म तो नहीं हो, अब देख लो एक बार। हाथ नहीं लो लो, इतना बचा है। अब मोबाइल दे मेरा। मम्मा मोबाइल दिला। अब इतना मैं भी पीऊंगी, खाऊंगी जो कि। अच्छो, अरे बाप रे, बहुत कड़वा है, लेकिन खांसी के लिए सब कुछ करना पड़ रहा है। मोबाइल क्या कर रही हो मम्मा? जा रही हूँ आरव पे तेल लगाने, ट्राई कर। अच्छा। उसको बहुत खांसी आ रही है। उसकी खांसी से ना मैं बहुत परेशान हो चुकी हूँ। सब कुछ कर लिया, देखो अदरक का जूस भी पिला दिया, सब कुछ कर लिया, बस उसका खांसी सही नहीं हो रहा है। अब जा रही हूँ इसको लगाऊंगी। इसको लगाने से कल थोड़ी सी राहत तो मिली थी, इसलिए जा रही हूँ, थोड़ा सा लगा दूंगी। और क्या करूँ, एसी वाले रूम में ही सोता है, ये नहीं कि इधर उधर सो जाए। हाँ, रात को तो आपके पास होता है ना?
नहीं वो इसी वाले रूम में ही है ना। अच्छा अभी ना। हाँ तो वो वहाँ पे रहता है तो उसको ज्यादा खांसी आती है, तो खांसा है। तो आ रहा है, लेट जाओ। आर्या नहीं आरव। आ रहा ही बोली। मैं बैग को नहीं जाना। चलो सो। बेचारा डरा हुआ। अरे जल जाओगे, सो जाओ। नाक सोवा नहीं। सो दिखा देते भगवान है। मम्मी नाप तो रहा है। ना